छींक कब, कहाँ, क्यों, कैसे आती है, आइए जानते हैं इस वीडियो में पूरा एनिमेशन की मदद से। सवाल ये आता है कि हमारी बॉडी को कैसे पता चलता है कि अब हमको छींक आने वाली है। जब भी हमारे बॉडी में डस्ट एंटर करती है तो वो सीले वाले पार्ट में अटक जाती है और तभी ये नर्व्स हमको तुरंत माइंड में मैसेज करती हैं कि अब हमारे बॉडी में ये अटक चुकी हैं, तो हम ये तुरंत हमारे लंग्स को तरफ मैसेज करती हैं और ये लंग्स वहीं पे फूलना स्टार्ट हो जाती हैं। उसी समय हमारा मुंह खुल जाता है, हमारी जीभ ऊपर वाले हिस्से पर चिपक जाती है और आंख बंद करके हमारी लंग्स प्रेशर के साथ 160 किलोमीटर रफ्तार से आती है और म्यूकस को बाहर निकाल देती है। ऐसे 3D एनिमेशन के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।